नमस्कार दोस्तों, आज आप लोगों का स्वागत है आज विलेज फूड में। आज मैं बच्चों के लिए बनाने जा रहा हूँ मसाला चिकन। तो चलते हैं मसाला चिकन बनाने। तड़का, ऑयल, उसके बाद तड़का, प्याज, सबसे पहले हम मसाला चिकन बनाएंगे। तो मसाला चिकन बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर देंगे। तो दही, अदरक लहसुन का पेस्ट और हल्दी पाउडर। इसको ढक देंगे हम। टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मैरिनेट चिकन, नमक, गरम मसाला यानी कि मीट मसाला, पानी, सुखा देते हैं।